أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. معزز علماء الكرام، دینی و ملی بھائیوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا یہ اجلاس خواتین کے نام سے رکھا گیا ہے. لیکن باتیں ایسی ہوں گی جو دونوں کے لیے ضروری ہے. مخاطب مرد بھی ہیں، عورت بھی ہیں. تو آج کے اس اجلاس میں مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ ہے عورت اور ایمان و عمل. معزز حاضرین، سب سے پہلے ہم یہ جانیں کہ ایمان کیا ہوتا ہے. ہم میں سے بہت سارے جانتے ہیں ایمان، اللہ پر ایمان رکھنا، نبی پر ایمان رکھنا، کتابوں پر ایمان رکھنا، آخرت کے دن پر ایمان رکھنا، اچھی بری تقدیر پر ایمان رکھنا، یہ ایمان ہے. کسی کو دھوکہ نہیں دینا، یہ ایمان ہے. کسی کو دغا بازی نہیں کرنا، یہ ایمان ہے. الگ الگ عوام کے نزدیک الگ الگ باتیں ہیں، لیکن شریعت میں واقع معنی میں ایمان کی کیا تعریف ہے، عمل اور ایمان میں دونوں، عمل اور ایمان کیسے لازم و ملزوم ہے، ایمان کی کیا تعریف بتائی گئی ہے، اس کو ایک علمی انداز میں سمجھ لینے کے بعد انشاءاللہ ایمان پر صحیح معنی میں جمے رہنے اور عمل کرنے میں آسانی ہوگی. اس لیے میں سب سے پہلے آپ کے سامنے ایمان اور عمل کی تعریف کیا ہے وہ واضح کرنا چاہتا ہوں، تاکہ معلوم ہو جائے کہ ایمان کیا ہے اور عمل کیا ہے. ایمان اقرار باللسان، تین چیزوں کا نام ہے. ایک ہے زبان سے اقرار کرنا. عمل بالارکان دوسرا ہے. تصدیق بالجنان، دل سے اس کو کی تصدیق کرنا، اس کو سچا جاننا. اور تیسری چیز ہے اعضا و جوارح سے عمل کر کے دکھانا. زبان سے اقرار، کلمہ پڑھتے ہیں آپ، زبان سے اقرار کرنا لازمی ہے، ضروری ہے. تو
تو یہ زبان سے اقرار ہوا جس توحید کو، جس کلمے کو آپ نے مانا ہے، دل میں اسے سچا جاننا ضروری ہے۔ اگر آپ نے زبان سے اقرار کیا، دل میں اس کو سچا نہیں جانا، تو آپ مومن نہیں ہیں، آپ مومن نہیں ہو سکتے، آپ کسی بھی صورت میں ایمان والے نہیں ہو سکتے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہو گیا جیسے منافقین ہیں۔ منافق کے بارے میں کیا ہے؟ منافق کیا ہے؟ وہ زبان سے اقرار کرتا ہے، زبان سے گواہی دیتا ہے، اشہد ان محمد الرسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ کی گواہی زبان سے دیتا ہے، لیکن دل میں کفر کو چھپائے ہوا ہے۔ تو ایسی صورت میں زبان سے اقرار کرے، دل میں اسے سچا نہ جانے، تو پھر وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ اور جب انسان، ایک مومن زبان سے سچ اقرار کرتا ہے، دل سے اس کو سچا جانتا ہے، تو اب تیسرے نمبر پر اس کی باری آتی ہے کہ جو زبان اور دل سے اس نے اقرار کیا اور دل میں جو بات کو سچی جانا ہے، اب اسے عمل کر کے بھی ثابت کرنا پڑتا ہے کہ میں عمل سے بھی جو ہے مسلمان ہوں، میں مومن ہوں۔ اور اسی کا نام ایمان ہے۔ جب یہ چیز کسی انسان کے، کسی مومن کے دل میں آ جاتی ہے، تو وہ پکا اور سچا مومن ہے کہ اس کے، وہ زبان سے اقرار کرتا ہے، دل سے اسے سچا جانتا ہے، اور عمل کر کے بتاتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالی، تجھے میں نے گواہی دی ہے کہ تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، تو اپنی پیشانی اس کے سامنے جھکا کر اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ تیرے علاوہ کسی کے سامنے سر کو نہیں جھکایا جا سکتا۔ اللہ تبارک و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اپنے لیے لازم کر لی ہے، اتباع کر کے بتاتا ہے عمل کے ذریعے کہ اللہ کے نبی کے علاوہ کسی اور کی ہم اتباع نہیں کریں گے۔ تو عمل دو، یہ تین چیزیں، زبان سے اقرار کرنا، دل سے سچا جاننا، اور عمل سے اپنے اعضاء و جوارح سے ان چیزوں پر شریعت کے مطابق عمل کر کے بتانا، یہ ہے اصل میں ایمان۔ ایمان انسان کا جس قدر مضبوط ہوگا، اسے اعمال کرنے میں اتنی ہی آسانی ہوگی۔ یہ ایمان اسے اعمال کے لیے دعوت دیتا ہے۔ جب وہ زبان سے اقرار کر لیا ہے، دل سے سچا جان لیا ہے، تو ایسی صورت میں دل میں جو ایمان ہے، اسے چین سے بیٹھنے نہیں دیتا، سکون سے بیٹھنے نہیں دیتا۔ وہ ایمان اسے ابھارتا ہے کہ وہ نیک عمل کرے، نیک عمل پر جو ہے ایمان ابھارتا ہے۔ تو انسان کا ایمان جس قدر مضبوط ہوگا، اعمال بھی اسی قدر پختے ہوں گے، اچھے ہوں گے، اور اعمال صالحہ بنیں گے۔ ورنہ کہنے کو مسلمان تو بہت ہے، نام مسلمان کا رکھ لیا، لیکن ان کے دلوں میں ایمان نہیں ہے۔ زبان سے بہت سارے اقرار کرتے ہیں۔ 80% مسلمان ایسے ہیں جو صرف زبان سے اقرار کر رہے ہیں، لیکن حقیقی معنی میں دل میں ان کے ایمان اترا نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس منافقین اور ابھی کمزور ایمان والے جو ابھی ایمان لے کر آئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا، جس کا ذکر قرآن نے کیا، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم۔ یہ لوگ آ کر اپنے ایمان کا دعویٰ رسول اللہ کے سامنے کیے کہ ہم ایمان لائے ہیں۔ قرآن مجید نے کہا، اللہ کے نبی ان کو بتا دیجئے کہ یہ ابھی ایمان نہیں لائے۔ لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا، لیکن کہو کہ ہم نے اسلام لایا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ ایمان، اسلام، احسان، یہ تین چیزیں ہیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے
आम तौर पर एक मिसाल देकर समझाई जाती है। आग की मिसाल, तीन आदमी हैं, एक आदमी वो है पहला आदमी जो आग का नाम सुना है, आग का नाम सुना है लेकिन आग देखा नहीं है। एक दूसरा आदमी है, उसने आग का नाम सुना है और आग को देखा भी है। तीसरा आदमी वो है जिसने आग का नाम सुना, आग को देखा भी और आग जो है उसको जलाई भी है। तीन आदमी। अब जरा बताइए कि अब आग पर किसका ईमान ज्यादा होगा, आग पर किसका ईमान मजबूत होगा? पहला वो शख्स जो सिर्फ आग का नाम सुना, दूसरा वो जो आग का नाम भी सुना और आग को देखा भी है, और तीसरा वो जो आग का नाम भी सुना, आग को देखा भी और आग उसको जलाई भी है। तो जाहिर सी बात है तीसरे आदमी का ईमान जो है आग पर मजबूत होगा, क्योंकि आग उसे जलाई भी है, आग को उसने देखा भी है। दूसरे आदमी का ईमान उससे कम, तीसरे आदमी का ईमान उससे कम। बिल्कुल ऐसे ही ये ईमान की मिसाल है कि बहुत सारे अल्लाह के बंदे कलीमा पढ़कर इस्लाम में तो दाखिल हो गए, मुसलमान हो गए, लेकिन अभी वो मोमिन नहीं बने। उनकी जिंदगियां अभी ईमान के तकाजों को पूरा नहीं कर रही हैं, अभी ईमान की तकमील के लिए बहुत सारे आमाल बाकी रह गए। तो ये चीज के वरना के आदमी का ईमान जिस कदर मजबूत होगा, आमाल भी उसी कदर उसके पुख्ते हो जाएंगे। इसीलिए कुरान मजीद ने जहां कहीं भी ईमान का जिक्र किया, 70 से जायद मकामात ऐसे हैं जहां कुरान मजीद ने ईमान के साथ अमल सालेह का तज़किरा फरमाया। मशहूर सूरत हर किसी को याद होगी, वल असर इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला الذين आमनु व अमिलु الصالحات। ईमान और अमल सालेह, इन दोनों को अल्लाह तबारक व तआला ने जो है जोड़कर मिलाकर पेश किया है। क्यों? कि जिस दिल के अंदर ईमान है, सही माने में ईमान है, वो दिल उसे अमल पर उभारता है, वो ईमान उसे अमल पर उभारता है। इसलिए ईमान और अमल ये दोनों लाजिम व मलजूम हैं। इसकी मिसाल अगर हम समझने के लिए दें तो बीज और पानी की है। किसान बीज बोता है, ये ईमान की मिसाल है। बीज बोने के बाद उस पर पानी छिड़कता है, पानी डालता है, तो उसकी मेहनत कामयाब, फसल आएगी, वो ईमान जो है समर आवर दरख्त बनेगा, फल देगा। अगर किसान बीज नहीं बोता है, बीज के बगैर उस जगह में पानी डालता है, तो फिर फसल आने का कोई इम्कान नहीं है। और ऐसे ही बीज डालने के बाद पानी सैराब ना करे, तो फिर ऐसी सूरत में भी वो फसल आने वाली नहीं है। तो ये मिसाल है बीज की और ये मिसाल है अमल की, कि आमाल पानी की मिसाल है और बीज जो है ईमान की मिसाल है। इसीलिए अल्लाह के नज़दीक किसी भी आदमी का अमल उस वक्त तक काबिल कबूल नहीं हो सकता जब तक के उस बंदे के अंदर ईमान ना हो। ईमान के बगैर किसी का अमल काबिल कबूल नहीं है। इसीलिए काफिर भी बहुत सारे अच्छे काम करते हैं, नेक अमाल करते हैं, मखलूक की खिदमत करते हैं, अस्पताल बना दिया, पानी का इंतजाम कर दिया, स्कूल खोल दिए, कॉलेज खोल दिए,
تعلیم کا انتظام کر دیا، ایک دوسرے کے کام آ گئے، صدقہ و خیرات کر دیے۔ کافر بھی یہ اعمال کرتے ہیں لیکن ان کا عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اندر ایمان نہیں ہے۔ ایمان کے بغیر کتنا بھی اچھا عمل، ساری دنیا اس کو اچھا عمل کہہ دے، لیکن وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا۔ لیکن اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کا بدلہ، ان کے اعمال کا صلہ، ان کے نیک اعمال کی جزا اللہ تعالیٰ انہیں دنیا ہی میں عطا کر دیتے ہیں، آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے۔ كَسَرَابٍ بِالَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالَهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمَانُ مَاءً حَتَّى إِذَا جَاءَهُ لَمْ يَجِدْهُ شَيْئًا وَوَجَدَ اللَّهَ عِنْدَهُ فَوَفَّاهُ حِسَابًا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اعمال ایمان کی بنیاد پر ہی قبول کیے جاتے ہیں، یہ کافروں کے اعمال کل قیامت کے دن اللہ کے پاس قبول نہیں ہوں گے۔ اس کے بدلے اللہ تعالیٰ نے ان کو اچھے، ان کی مصیبتیں ڈال کر، انہیں خوشحال بنا کر ان کے اچھے اعمال کا بدلہ دنیا میں عطا کر دیتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ بغیر ایمان کے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہے۔ اس ایمان کو جاننے کے بعد عمل دو طرح کا ہوتا ہے، ایک عمل صالح ہوتا ہے، نیک عمل، اور ایک عمل غیر صالح ہوتا ہے، برا عمل۔ اعمال کسے کہتے ہیں؟ اگر ہم مختصر کہیں کہ ہر وہ عمل، ہر وہ کام جو انسان اپنی روزمرہ کی زندگی میں کرتا ہے، اس سے کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے والا ہو، اس کی نیت اللہ کو راضی کرنے، اللہ کو خوش کرنے کی ہو، تو ایسی صورت میں وہ نیک عمل ہے۔ جو بھی عمل ہو، جو بھی عمل ہو، اس نیت کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، تو وہ عمل قابل قبول ہے۔ اس کے لیے دو شرطیں ہیں، ایک فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا۔ پہلی بات یہ ہے کہ وہ عمل خالص اللہ کے لیے کیا جانا چاہیے، وہ عمل خالص اللہ کے لیے ہو، اور دوسری بات جو عمل بندہ کر رہا ہے وہ شریعت کے موافق ہونا، وفقا للشرع، شریعت کے موافق ہو، تو وہ عمل عمل صالح کہلائے گا۔ جو عمل اللہ کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہ کیا جائے وہ عمل بیکار ہے۔ جو عمل شریعت کے موافق نہ کیا جائے، ایسی صورت میں وہ عمل بیکار ہے۔ یہ اصول ہے، اس بات کو یاد رکھ لیں تو پھر آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی کون سا عمل عمل صالح ہے، کون سا عمل غیر صالح ہے، یہ بہت ضروری ہے۔ تو اس لیے کوئی بھی کام ہم کرتے ہیں، سب سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ ہم اس کام سے اللہ خوش ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، اللہ کے لیے کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو کام ہم کرنے جا رہے ہیں، جو عمل ہم بجا لانے جا رہے ہیں، یہ شریعت کے موافق ہے یا نہیں ہے۔ اگر یہ دو چیزیں ہیں تو پھر اس بندے کا ایمان اور اس کا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قابل قبول ہے۔ ایمان دعووں سے نہیں ملتا، ایمان صرف دعویٰ کر لینے سے حاصل نہیں ہو جاتا۔ دعوے تو ہر آدمی کر سکتا ہے۔ آیت شروع میں نے پڑھی، لیس بأمانیکم ولا أمانی اہل الکتاب من یعمل سوءا یجز بہ ولا یجد له من دون اللہ ولیا ولا نصیرا ومن یعمل من الصالحات من ذکر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا۔ آیت کے سبب نزول میں مفسرین نے لکھا ہے کہ اہل کتاب یہود و نصارہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم اللہ کے چہیتے ہیں، نحن ابناء اللہ و احباء، ہم اللہ کے چہیتے ہیں، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے لاڈلے ہیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں جہنم میں بھیجنے والا
नहीं है, हम जहन्नम में नहीं जाएंगे। हमारा रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह के लाए हुए तरीके से ज़्यादा हिदायत याफ्ता है। यहूद व नसारा कहे, मुसलमान दावा किए कि तुम्हारे मज़हब से ज़्यादा सही हमारा मज़हब है। इस सियाक में अल्लाह ताला ने यह आयत नाजिल फरमाई, लैसा बियमानीकुम वला अमानीअहलिल किताब, मुसलमानों जान लो कि तुम्हारी ख्वाहिशों और आरजुओं से, यहूद व नसारा की आरजू और तमन्नाओं से किसी को ईमान हासिल होने वाला नहीं है। कि मैं अमल सुअन युज़बी, कि जो कोई भी हो बुरा अमल अगर वो कर रहा है, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में उसकी सज़ा लिखी जाएगी और उसकी सज़ा वो पाना पड़ेगा। उसके बाद आगे फरमाया, फमन यअमल मिनस सालिहाति मिन ज़करिन अव उन्सा व हुवा मोमिन, याद रख लो कि चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, अगर वो नेक अमल करती है इस हाल में कि वो मोमिन हो, ईमान की शर्त रख दी गई, नेक अमल के साथ ईमान शर्त है। एक ईमान नहीं है, नेक अमल हजारों होंगे लेकिन रब की बारगाह में कबूल होने वाला अमल नहीं है। इसलिए कहा, फमन यअमल मिनस सालिहाति मिन ज़करिन अव उन्सा व हुवा मोमिन, जो कोई नेक अमल करे चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, इस हाल में कि वो मोमिन हो, तो ऐसी सूरत में अल्लाह ताला ने वादा किया कि फ़ौलाइका यदखुलूनल जन्ना, ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में दाखिल करेगा। वला युज़लमून नकीरा, और ज़र्रा बराबर भी इन पर किसी किस्म का जुल्म नहीं होगा। तो मालूम यह हुआ कि ईमान दावों से हासिल नहीं होता है, ईमान अमल से हासिल होता है, ईमान में पुख्तगी अमल से हासिल होती है। लिहाजा हम सबको चाहिए कि अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा लें कि कहाँ तक जो है ईमान और अमल सालेह की जो तारीफ हमने अब तक सुनी, इसमें हम कहाँ तक जो है कामयाब हैं। साहबे किराम साहबियात की ज़िंदगी को आप उठाकर देखिए, उनकी ज़िंदगियों में और हमारी ज़िंदगियों में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। हम ज़िंदगी का मकसद भुला चुके हैं, हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है। जानवरों की तरह ज़िंदगी गुजारना, शहवतें पूरा करना, खाना पीना सोना, यही जो है हमारा मशगला बन गया है। लेकिन हकीकी माने में ईमान जो हमसे तकाजा करता है, शरीयत हमसे जो तकाजा करती है, हमारा जो मकसद वजूद है, इस मकसद वजूद को हमने भुला दिया है। ये चीज़ साहब किराम साहबियात की ज़िंदगी में देखिए, नुमाया फ़र्क नज़र आता है। हमारी ज़िंदगी हमारे मामलात को देखकर कभी ऐसा नहीं लगता कि हम अल्लाह की बंदगी के लिए ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अल्लाह की बंदगी की खातिर हम जी रहे हैं, इस मकसद की खातिर जी रहे हैं। नहीं, हमारी ज़िंदगियों के मामलात, हमारे अखलाक, हमारा सलूक, हमारे मामलात, ये सारे पता दे रहे हैं कि हमारा मकसद वजूद को हमने अपने मकसद वजूद को हमने भुला दिया है। मेरे मुहतरम दोस्तों, यही सहाबा व सहाबियात थे जिनकी ज़िंदगियां गुजरी, ज़माने जाहिलियत में भी गुजरी, इस्लाम का ज़माना भी उन्होंने पाया। दोनों में, ज़माने जाहिलियत में कौन सी बुराई नहीं थी जो औरतें ना करती हों और मर्द ना करते हों, लेकिन यही सहाबा, यही लोग ईमान में दाखिल हुए, उनकी ज़िंदगियों में तब्दीली कैसे आ गई? ईमान आ गया, अमल साले आ गया, ज़िंदगियां तो बदल गई, ज़िंदगियों में नुमाया फ़र्क आ गया। आज हमारी ज़िंदगियों में ऐसा क्यों नहीं है? हम भी तो मोमिन हैं, हम भी तो दावा करते हैं कि ईमान वाले हैं, कलीमा पढ़ने वाले हैं, किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह को मानने वाले हैं, तो फिर हमारी ज़िंदगियों में ये तब्दीली क्यों नहीं आई? ईमान की कमज़ोरी है, ईमान की कमज़ोरी है, मकसद हयात को हमने भूल चुका, भुला दिया हमने। सहाबा की ज़िंदगी में आप देखिए, शराब के वो आदि, गुट्टी में पड़ी शराब, सुबह से लेकर शाम तक शराब के आदि, शराब के नशे में मस्त रहने वाले, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने
ये आयत उतारी, इन्नम अलखम्र वल मैसिर वल अंसाबु वल अज़लाम रिज्सुम मिन अमल शैतान। मुनादी करने वाले ने, मुनादी की ऐलान करने वाले ने ऐलान किया मदीने की गलियों के अंदर के लोगों सुनो, आज से अल्लाह तबारक व तआला ने शराब मुसलमानों के लिए हराम करार दे दी है। फिर तारीख बताती है कैसे शराब की नालियों मदीने के अंदर सारी नालियों में शराब बहने लगी पानी की तरह, और हत्ता के ईमान ये है कि जिन लोगों ने शराब पी थी उंगली डाल के कह करके उस शराब को बाहर कर दिया, ये ईमान है। ख्वातीन, वो जमाने जाहिलियत में पर्दा नहीं था, शरीयत इस्लाम ने पर्दे का हुक्म नाफिस किया, आयत हिजाब उतरी, आयत हिजाब उतरने के बाद जैसे ही आयत उतरी या अय्युहन नबी कुल लिअज़्वाजिक व बनातिका व निसाइल मोमिनीन युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन ज़ालिका अदना युरफन फला युज़ैन, पर्दे के अहकाम उतरे, उधर आयतें उतरी, उधर सारी औरतें पर्दे में आ गई। क्या माहौल था, कभी किसी की हिम्मत और जुरत नहीं हुई, क्यों पर्दे का हुक्म दिया गया, पर्दे में आज़ादी मुसलमान आज़ादी छीनी जा रही है, पर्दे का हुक्म देकर हमारी आज़ादी छीनी जा रही है, औरत और मर्द के हुकूक मसावी नहीं है, किसी किस्म की जुरत किसी औरत को नहीं हुई। सहाबियात ने फौरन ईमान लाया, और जुरत कहाँ से होती, जुरत कहाँ से होती। वमा कान लिमुमिन वला मुमिनतिन इदा कदल्लाहु व रसूलुहु अम्रन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अम्रिहिम वमन यासिल्लाह व रसूलहु फकद दल्ला दलालन मुबीना। किसी मोमिन, किसी मोमिना के लिए जायज नहीं है, हलाल नहीं है, मुनासिब नहीं है कि अल्लाह और उसके रसूल का फैसला आ जाने के बाद उसमें जर्रा बराबर उसे कोई इख्तियार हो। तो ये मुकम्मल जो है ईमाना ईमानी शान थी, ये ईमानी शान थी सहाबियात की। तो फिर ये चीज़ हमारी जिंदगियों में क्यों नहीं है? तो मेरे मोहतरम दोस्तों, ज़रूरत इस बात की है कि बंदा जो है ईमान और अमल को अपनाएं, ईमान की पुख्तगी और अमल की पुख्तगी को अपनाएं, और फिर आमाल इंसान ज़िंदगी में बजा लाना चाहता है तो बेशुमार आमाल उसके सामने हैं, एक नहीं दो नहीं, ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबा जात हैं जिसमें इंसान को एक मोमिनाना ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। इंसान अगर आमाल की फहरिस्त निकालता है तो बड़ी लंबी फहरिस्त है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि तबारक व तआला ने हदीस कुदसी में फरमाया कि आमाल ये हैं कि मा तकर्रब इलैय अब्दी बिशैइन अहब इलैय मिम्मा अफ्तरस्तुहु अलैह, के फ़राइज़ की पाबंदी करना ये सबसे पहले ज़रूरी बन जाता। आमाल में हर बंदा ये देख लें कि मुझ पर क्या फ़राइज़ हैं, इन फ़राइज़ की पाबंदी करके बंदा अल्लाह तबारक व तआला का तकर्रुब हासिल कर सकता है। बेशुमार आमाल हैं, हदीस में बताया गया तअब्दुल्लाह वला तुशरिक बिही शैया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराओ, अल्लाह की बंदगी करो, नमाज को कायम करो, ज़कात अदा करो, सिला रहमी करो, सलाम को फैलाओ, ये सारे आमाल उसके बाद आते हैं, बेशुमार आमाल। औरत के लिए ये भी बताया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इदा सल्लतिल मरातु खमसहा व सामत शहरहा व हफिज़त फरजहा व अताअत ज़ौजहा क़ील लह उदख़िलिल जन्ना मिन अय्यि अबवाबिल जन्नति शित, कि अगर औरत पांच वक्त की नमाज पढ़ ले, रमज़ान के महीने के रोज़े रख ले, अपनी शर्मगाह की हिफाजत कर ले, अपने शौहर की इताअत और फरमाबरदारी कर ले, तो ऐसी औरत से कहा जाएगा कि जन्नत के जिस दरवाजे से चाहो तुम दाखिल हो जाओ, जिस दरवाजे से चाहो दाखिल हो जाओ। कितनी बेहतरीन तालीम औरतों के लिए दी गई कि कितना मुश्किल काम है, कोई मुश्किल काम नहीं है कि नमाज पढ़ लें, रमज़ान के रोज़े रख लें और शौहर की इताअत कर ले, अपनी शर्मगाह की हिफाजत कर ले, जन्नत उसके लिए तैयार है। ये आमाल हैं जिससे औरत
बड़ी आसानी से इस जन्नत को अल्लाह ताला की बनाई हुई जन्नत को हासिल कर सकती है। औरत के लिए ये अमल भी है कि अल्मरातु राइयतुन फी बैत ज़ौजिहा, कि औरत अपने शौहर के घर की निगहबान है, तो उसको चाहिए कि वो अपने शौहर के घर की निगहबानी करें, उसके बच्चों की निगहबानी करें, उसके शौहर की निगहबानी करें, घर में रहने वालों की निगहबानी करें। इन सारे काम के बजा लाने से भी अल्लाह तबारक व तआला औरत को जन्नत अता फरमा देता है। मेरे महतरम दोस्तों, आमाल की फहरिस्त लंबी है, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में हमें ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा सीखना है। ईमानी ज़िंदगी कैसी होगी, मोमिनाना ज़िंदगी कैसी होनी चाहिए, ये होना ईमान इन औरत को जो है बहादुर बनाता है, हिम्मत वाली बनाता है। ईमान जिस औरत के अंदर है वो बुज़दिल नहीं हो सकती, वो बड़ी ही जुरतमंद होती है। हज़रत खंसा का वाक़िया आपके सामने है, जंग क़ादसिया का मौका है, हज़रत उमर फ़ारूक़ की दौर खिलाफत है। ऐसे ज़माने में जंग क़ादसिया की में औरत ने जो है हज़रत खंसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने चारों बेटों को जंग में उतारती है और कहती है, उन्हें नसीहत करती है कि दुश्मन को मारो और अल्लाह तबारक तआला की राह में शहीद हो जाओ। चारों बेटे शहीद हो गए, चारों बेटे एक ही जंग में शहीद हो गए। और उसने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह शर्रफनी बेस्तिशादिहिम व अर्जू मिन रब्बी अन यजमा बैनहुम फी मुस्तकर रहमती। उसने कहा कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने मुझे शहीदों की माँ का शर्फ बख्शा, मेरे अपने चारों बच्चों को शहीद किया, और मैं उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत में इनको शामिल करेगा, अपने रहमत के साए में इन्हें जगह देगा। ये जुरत और हिम्मत कहाँ से पैदा हुई औरत के अंदर? यही ईमान जो है औरत को जुरत और हिम्मत पैदा करती है। यही ईमान जो है मोमिनाना किरदार अदा करने के लिए जो है उभारता है। ऐसे ही औरत के लिए सब्र ज़रूरी है। सब्र भी ईमान को सब्र बताया गया, सब्र को ही ईमान बताया गया शरीयत इस्लाम के अंदर। सबसे बड़ा ईमान सब्र। मेरे महतरम दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला इंसान को, हर इंसान की ज़िंदगी में सब्र करने का मौका आता है, बल्कि होना भी चाहिए और आएगा ही ये मरहला। जिस मोमिन के अंदर सब्र नहीं है वो सही माने में मोमिन नहीं है। अल्लाह ताला ने इंसान को माल दिया, माल देने के बाद कहा कि उसे खर्च करो। इधर माल दिया, अब सब्र करना पड़ता खर्च करने के लिए। माल तो आ गया लेकिन इंसान पर खर्च करना शाक गुजरता है, मुश्किल गुजरता है। ऐसी सूरत में उसे सब्र करना है और उम्मीद रखना है कि माल खर्च करने से घटता नहीं और बढ़ता है। ये सब्र है। इंसान को ताकत दी लेकिन दूसरी तरफ ये हुक्म दिया सब्र का कि इस ताकत का गलत इस्तेमाल ना करें, यहां सब्र करना पड़ता है। इंसान को जिंदगी की हिफाजत का हुक्म दिया, अपनी जानों की हिफाजत का हुक्म दिया, लेकिन दूसरी तरफ अल्लाह ताला ने जिहाद का हुक्म दिया, यहां जिहाद में सब्र करना पड़ता है। तो बहरहाल जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों में, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, सब्र का दामन जो है छोड़ना नहीं चाहिए। सब्र इंतहाई जो है औरत के लिए ज़रूरी हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक लौंडी आई, अल्लाह के नबी से शिकायत की कि मुझे मिर्गी की बीमारी है, दौरे पड़ते हैं, बड़ी तकलीफ़ होती है, अल्लाह के नबी आप मेरे लिए दुआ कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंशीदी दाऊ तिलक, अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हारे लिए दुआ कर देता हूँ, अन युआफिक, अल्लाह तबारक व तआला जो है तुम्हें सेहत दे देगा। व इंशीती सबरती वलकिल जन्ना, अगर तुम सबर कर लोगी तो तुम्हारे लिए जन्नत है। दो ऑप्शन दिए,
एक जन्नत का ऑप्शन सबर करने के साथ, दूसरा ऑप्शन था कि जो है चाहे तो मैं दुआ कर दूं अल्लाह तबारक ताला तुम्हें शिफा दे दे। लेकिन उसने सोचा दुनिया की चंद रोज़ा ज़िंदगी तो गुजार चुकी है, अब चंद रोज़ा ज़िंदगी रह गई है, औरत का ईमान जन्नत पर किस कदर होगा, नबी की बात पर ईमान कितना सच्चा होगा। उसने कहा कि मैं सब्र कर लूँगी, अल्लाह के नबी से कहा मैं सब्र कर लूँगी। अल्लाह के नबी ने कहा कि ये देखो ये जन्नत, ये औरत जन्नती है। हज़रत अता बिन रिबाह रज़ी अल्लाह ताबई हैं, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास खड़े थे। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये औरत ये लौंडी जब इनके सामने से गुजरी, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने कहा कि ऐ अता अगर दुनिया में कोई जन्नती औरत को देखना चाहते हो तो इस औरत को देख लो, जन्नती औरत जा रही है। दुनिया के अंदर उस औरत को जन्नती उसकी खुशखबरी सुनाना कितनी बड़ी बात है, लेकिन सब्र, सब्र से जो है जन्नत इंसान को, मोमिन औरत चाहे वो मोमिन हो चाहे वो मोमिना हो, दोनों के लिए जन्नत है। और फिर अमल को पुख्ता बनाने, ईमान को मजबूत बनाने के लिए ज़रूरी है कि बंदे के दिल में हमेशा अल्लाह तबारक तआला का डर और आखिरत का तसव्वुर सामने रहे, अल्लाह का डर सामने रहे कि अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरे आमाल पर निगरान है, मुहासबा होगा अल्लाह के सामने, दुनिया देख रही हो या ना देख रही हो लेकिन मेरा रब देख रहा है, ये अकीदा अगर है तो फिर इंसान के आमाल दुरुस्त हो जाएंगे। हज़रत उमर फारूक के ज़माने में वो वाकिया मशहूर है, मैं इशारा करना मुनासिब समझता हूँ कि माँ कह रही है बेटा दूध में पानी मिला दो, बेटी कह रही है कि माँ उमर ने मना किया है कि दूध में पानी मिलाया जाए, माँ ने कहा बेटी उमर तो कहाँ देख रहे हैं वो तो अपने दारुल खिलाफा में रहेंगे, बेटी ने कहा माँ उमर नहीं देख रहा है लेकिन उमर का रब तो देख रहा है। ये तसव्वुर उसे दूध में पानी मिलाने से रोक दिया, अमले बुरा अमल से उसको रोक दिया। मेरे मोहतरम दोस्तों, कबीले गामिदिया की औरत इससे जिना सरजद हो गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। मोमिन की ज़िंदगी में ये मरहला आता है, गुनाह हो जाते हैं लेकिन मोमिन वो है कि गुनाह के बाद उसकी अपनी शर्म अपने गुनाहों पर नादिम होता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई, अल्लाह के नबी से कहा ताहिर नहीं या रसूल अल्लाह, मुझे पाक कर दीजिए। शादीशुदा औरत थी, रजम करना था, पत्थरों से मार कर हलाक करना था, ये जानती थी सज़ा, इसके बावजूद अल्लाह के नबी के पास आई और कहा कि मुझे अपने गुनाह से पाक कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हामिला थी उसको भेजा कि जाओ हमल के बाद आओ, वजह हमल के बाद आई, कहा कि दूध पिला कर आओ, दूध पिला कर आए, कहा कि रोटी, जब बच्चा रोटी खाने वाला बन जाए तब आओ, बच्चे के हाथ में रोटी देकर आई। उसके बाद अल्लाह के नबी के पास आई, उसे रजम किया गया, रजम किया गया, और उसका खून जो है जब हज़रत उमर फारूक के जिस्म पर उड़ा तो ऐसे वक्त में हज़रत उमर फारूक नहायत गुस्से में आ गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि ऐ उमर इसने ऐसी तौबा की है, इसने ऐसी सच्ची तौबा की है कि अगर मदीने के 70 आदमियों में इसकी तौबा को बांट दिया जाए तो उन 70 आदमियों की मगफिरत हो जाए। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये चीज़ है कि इंसान जो है इस तसव्वुर के साथ ज़िंदगी गुजारे। औरत को मालूम था, कोई नहीं देखा, कोई शिकायत नहीं की, हाकिम वक्त तक शिकायत नहीं गई, लेकिन इसके बावजूद उसके दिल में ये तसव्वुर था कि दुनिया का अजाब पत्थर से मार कर हलाक कर देना ये आखिरत के अजाब के मुकाबले में हल्का है, इसलिए अपनी सज़ा को मैं इसी दुनिया में पाक करके जाऊँ। मेरे मोहतरम दोस्तों, आखिरी बात एक दो बातें कह के मैं अपनी बात को ख़त्म करना चाहता हूँ कि इंसान की ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे आमाल आते हैं, मौके आते हैं जहाँ उसे अमल साले करना, हमारी माओं और बहनों के दरमियान जो इंतहाई कमी है आमाल साले की,
اور بسا اوقات ایک طرف اعمال کرتی ہے دوسری طرف گناہ کر کے وہ سارے اعمال جو ہے عکارت کر لیتی ہے. اسی لیے اللہ نے کہا ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. ایک طرف گناہ نیکیاں کماتی جاتی ہیں دوسری طرف گناہ کر کے جو ہے اپنے اعمال کو عکارت کرتی جاتی ہیں. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ گناہوں سے بھی بچیں نیک اعمال بھی کریں. اخلاق کے معاملے میں ہماری عورتیں زیرو نمبر پر ہیں اخلاق کے معاملے میں, جبکہ اللہ تعالیٰ نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا, کہ مومن وہ ہے جس کے اخلاق جو ہے سب سے اچھے ہوتے ہیں. بسا اوقات انسان صلہ رحمی کر کے نیک کام کر کے جو ہے نیکی کرنے والوں کے درجے کو پا لیتا ہے. المؤمن لیدرک بحسن خلقہ درجت الصائم, روزے دار کے درجے کو حاصل کر لیتا ہے کسی سے اچھے بات کر کے, کسی سے اخلاق کا مظاہرہ کر کے. اخلاقی کمزوریاں ایسی ہماری عورتوں کے درمیان غیبت چغلی ایک دوسرے کے عیوب تلاش کرنا ایک دوسرے کے گھروں میں جھانکنا ایک دوسروں کے گھروں میں بات یہاں کی بات وہاں لگا کر گھر میں اختلاف انتشار پیدا کرنا یہ ہماری عورتوں کے اندر عام بیماری لگی ہوئی ہے. یہ سارے اعمال ایسے ہیں غیبت چغلی یہ ایسے اعمال ہیں جو تمہارے نیک اعمال کو برباد کر دیں گے. اللہ کی بارگاہ میں پہنچو گے کوئی اجر تمہارے ریکارڈ میں نہیں رہے گا. یہ اعمال پوری نیکیاں برے اعمال نیکیوں کو کھا لیں گے. ایک دوسرے کے عیوب تلاش کرنا دوسرے کے گھروں میں جھانکنا ان کے گھر کی کمزوریاں جاننا دوسروں کو بتانا یہ عام سی بیماری ہے عام سی بیماری ہے. اور اس پر مستزاد یہ کہ یہ موبائل فون آ گیا ہے اب سارے گھر کی ہسٹریاں ایک مقام سے دوسرے مقام کو ایک بستی سے دوسری بستی کو پہنچتی ہیں جس سے فتنے پیدا ہوتے ہیں اور سب سے بڑھ کر اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول کی نافرمانی ہو رہی ہے. تو پھر کہاں تک جو ہے ہمارے اعمال درست ٹھہریں گے. میں یہی بات کہوں کہ اعمال کو جہاں تک سدھارنے کی بات ہے اعمال کو سدھاریے حسن اخلاق سے ایک دوسرے کا تعاون کر کے. اللہ تعالیٰ نے کہا والجار ذی القربیٰ والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبیل, اے انسان جو ہے اپنے پڑوسی سے اپنے آس پاس رہنے والے سے قریبی رشتہ داروں سے ان کے مدد کر کے ان کا ہاتھ بڑھا کر کے ان کی تکلیف میں کام آ کر کے انسان جو ہے نیکیاں کما سکتا ہے عمل کر سکتا ہے. تو اعمال جو ہے بے شمار ہیں لیکن بس درخواست یہ ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ ایمان اور عمل ہماری زندگی میں آ جائے صحیح عمل ہماری زندگی میں آ جائے اور ایمان پختہ ہو جائے. یہی باتیں یہی باتیں کہتے ہوئے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں نیک بنائے اور اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.